व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए चिकन नगी पॉप्सिकल्स की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और इसके साथ साथ ये बच्चों के लंच बॉक्स के लिए एक बहुत ही आइडियल लंच है। तो चलें हम जल्दी से रेसिपी की तरफ चलते हैं और इसको बनाना सीखते हैं। ये यहाँ पर मेरे पास ब्रेड के 3 स्लाइसेस हैं। मैंने इनके साइड्स को रिमूव किया है और इनको यूँ बड़े बड़े चंक्स में काट लिया है और एक ब्लेंडर लिया और इस ब्लेंडर के अंदर मैं ब्रेड के ये जो चंक्स हैं इनको डाल दूंगी। इसको थोड़ी देर ब्लेंड किया ताकि ये इस तरह से ज़रा थोड़े ब्रेक हो जाएं, क्रम्स की शक्ल ले लें। उसके बाद मैंने 500 ग्राम्स चिकन का कीमा लिया है। इस कीमे में मैंने कुछ भी नहीं डाला हुआ, ये बिल्कुल अभी फ़िलहाल सादा है, इसमें कुछ नहीं है। ये कीमा भी अब इस ब्लेंडर में मैंने डाल दिया। साथ ही साथ 1 टेबलस्पून सॉल्ट लिया और 1 टेबलस्पून ही ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर ले लिया, ऐड किया। ये ½ टीस्पून पेपरिका पाउडर है। अगर पेपरिका पाउडर नहीं है तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मस्टर्ड पाउडर ½ टीस्पून ऐड कर दिया। सोया सॉस 1 टेबलस्पून, इसको भी ऐड किया। और ये ऑयल का भी मैंने 1 टेबलस्पून लिया है और इसको भी मैं इस ब्लेंडर में डाल दूंगी। उसके बाद इस ब्लेंडर को मैंने ढक्कन लगाया और यूँ ब्लेंडर को चला दिया। सब चीज़ें अच्छे से ब्लेंड हो जाएंगी और मिक्स हो जाएंगी और ये बहुत ही स्मूथ सी थिक सी पेस्ट बन जाएगी। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए। ये अब मैं इसको 15 मिनट्स का रेस्ट दूंगी और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि क्या करना है। 15 मिनट्स के बाद मैंने ये एक बोर्ड लिया और इस बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाला है और इसको मैं यूँ ब्रश के साथ सारा ग्रीस कर दूंगी इस बोर्ड को। और ये जो कीमे का जो बैटर हमने तैयार किया है इसको अब मैं इसके ऊपर उल्टा दूंगी। अगर आपके पास बोर्ड नहीं है तो आप मीडियम ट्रे भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने ऑयल हैंड्स पे भी डाल दिया, अपने हाथों को ग्रीस किया और अब हाथों के साथ ही मैं इसको इस डो को फैला रही हूँ। बड़े ही अच्छे तरीके से इसको स्मूथली इवन आउट करना है। इसे ऐसे बिल्कुल इसकी सरफेस को प्लेन होना चाहिए, क्रैक्स वगैरह ना हो। फिर मैंने एक ये नाइफ़ ली और इसको यूँ सेंटर में से कट कर दिया। ज़रा डीप सा कट लगाना है ताकि ये इसकी प्रॉपरली इसकी पार्टीशन हो सके, इस तरह। उसके बाद मैंने बोर्ड की डायरेक्शन को चेंज किया और अब इसको मैंने बार्स की सूरत में यूँ कट कर लेना है। अब ये बार्स आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको बड़ा बनाना चाहते हैं या छोटा, जैसे आपका दिल चाहे आप वैसे इसको कर सकते हैं। अब ये सारी बाकी बार्स तो मैं साइड पे रख दूँगी। एक बार को मैं आपको बताती हूँ कि इसको किस तरह से तैयार करना है। इसको सेंटर में किया मैंने और ये देखिए, मैं अब क्लोज़अप में आपको दिखा रही हूँ कि मैं नाइफ़ के साथ इसको ऊपर से थोड़ा राउंड किया, इसको शेप अप कर रही हूँ मैं इस तरह से, जैसे चॉक बार आइसक्रीम होती है ना, ये बिल्कुल वैसी बार बनी है। चलिए, अब मैंने आइसक्रीम स्टिक ली और इसको इंसर्ट कर दिया है इस बार के अंदर। अच्छा, इसको दोबारा से अब शेप अप करूँगी, थोड़ा फिंगर के साथ, थोड़ा नाइफ़ के साथ प्रॉपरली इसको शेप दे लूँ इस तरह से। ये नीचे से भी थोड़ा सा ख़राब है, इसको भी सही कर लूँ। ज़ाहिर है जितना प्रॉपरली हम इसको अरेंज करेंगे ना, उतना ही ये बना हुआ भी अच्छा लगेगा। ऐसे ये देखें, ये हो गया पॉप्सिकल, हो गया तैयार। अब मैंने एक एग लिया और इस एग में मैंने 1 पिंच के मुताबिक मैंने डाल दी है सॉल्ट और 1 पिंच ही ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर डाला। 1 टेबलस्पून मिल्क ऐड किया और इस एग को अच्छी तरह से बीट कर लिया।
सारा कुछ मिक्स हो जाए इसके अंदर। उसके बाद मैंने ये ब्रेड क्रम्स लिए और एक नगी पॉप्सिकल को उठाया, उसको एग में रोल किया, अच्छे तरीके से इसके ऊपर कोट कर देना है एग को। और इसके बाद इसको मैंने यूँ ये लगा दिए हैं ब्रेड क्रम्स, अच्छी तरह से रोल कर रही हूँ उनको भी हाथों के साथ भी, ताकि कोई साइड रहे ना। और ये देखें, ये चिकन नगी पॉप्सिकल्स रेडी हो गए। इस पॉइंट पर आप इनको तकरीबन 1 महीने के लिए फ्रीज़ भी कर सकते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप में मैंने फ्लेम ऑन किया और पैन में ऑयल डालकर मैंने चूल्हे पर चढ़ा दिया। ऑयल के गर्म होने पर मैंने ये 1 बाय 1 चिकन नगी पॉप्सिकल को उठाया और ऑयल में रख दिया। इसको फ्राई होने देना है। जब ये एक साइड से इनका कलर चेंज होगा, फ्राई होंगे, तो फिर इसकी मैं साइड चेंज कर दूंगी। और जब ये इधर से भी हो जाएंगे तो इसके बाद मैं अब आपको इसकी फ़ाइनल लुक दे रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी और यमी चिकन नगी पॉप्सिकल्स तैयार हैं। आप इनको बनाएं अपने लिए, अपने प्यारों के लिए। मुझे फ़ीडबैक दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपका और मेरा ताल्लुक आपस में जुड़ा रहे। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।